हाय फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। मैं हूँ रश्मि। कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप आप सभी लोग अच्छे होंगे। तो जैसा कि ठंड बहुत ज़्यादा पड़ने लगी है अब, तो ठंड में हम सभी पेरेंट्स को एक सबसे ज़्यादा टेंशन यही लगी रहती है कि हमारे बच्चे कहीं बीमार ना पड़ जाए। सर्दी, खांसी, जुकाम, ठंड में ये सब बच्चों को बहुत जल्दी हो जाता है और बहुत जल्दी बच्चों को ठंड लग जाती है। तो आज मैं आप लोगों के लिए दो ऐसे टिप्स लेकर के आई हूँ कि अगर आप वो टिप्स अपने रेगुलर वे पे यूज करते हैं बच्चों के ऊपर, तो बच्चे ठंड में जल्दी बीमार नहीं पड़ेंगे और बहुत ही रेयर ही उन्हें खांसी जुकाम होगा। अगर आप रेगुलर इन चीजों को यूज करोगे तो उन्हें खांसी जुकाम जल्दी नहीं हो। तो आज मैं आप लोगों को बताऊंगी कि हम लोगों को क्या यूज करना है कि जिससे हमारे बच्चे जल्दी बीमार नहीं पड़ेंगे। तो हम लोगों को दो चीजें रेगुलर वे पे यूज करनी है। सबसे पहले तो हम विंटर ऑयल प्रिपेयर करेंगे। आज हम आप लोगों को विंटर ऑयल बना करके दिखाएंगे कि विंटर ऑयल कैसे बनाते हैं। वो ऑयल आप लोगों को बच्चों को डेली मॉर्निंग में जब आप नहला करके लाते हैं तो वो ऑयल सबसे पहले उन्हें लगाना है। उनकी बॉडी को पोंछने के बाद वो ऑयल को सबसे पहले लगाना है, जस्ट लाइक बॉडी लोशन। जैसे कि आप बॉडी लोशन लगाते हैं तो बॉडी लोशन ठंड में ना लगाइए, बॉडी लोशन की जगह आप ये ऑयल, विंटर ऑयल लगाइएगा। और सेकंड थिंग, जब आप छोटे बच्चों की मसाज करते हैं तब आप वो छोटे बच्चों की मसाज भी उस ऑयल से कर सकते हैं। अगर आप छोटे बच्चों की मसाज किसी और ऑयल से करते हैं तो जरूरी नहीं कि आप इस ऑयल से मसाज करें। आप अगर मसाज नहीं इससे कर सकते, आप इस ऑयल को बच्चों की हैंड की गदेली में और पैर के तलवे में और सीने में, सीने में और नोज में और ईयर में डाल सकते हैं आप ये ऑयल। और हेड पे आप हेयर में उस ऑयल को लगा सकते हैं। तो उससे आपके बच्चे को काफी गर्माहट मिलेगी और आपका बच्चा जल्दी से बीमार नहीं पड़ेगा। आप ये ऐसा जरूरी नहीं है कि सिर्फ छोटे बच्चों को दें, छोटे बच्चों को ही ऑयल लगाएं। ये ऑयल हम न्यूबॉर्न बेबी को भी यूज कर सकते हैं, या फिर 5-6 मंथ बेबी को, 1 ईयर बेबी को, या फिर 3-4 ईयर बेबी को, या 6-7 ईयर के बच्चे को हम यूज कर सकते हैं। और ये ऑयल हम भी यूज कर सकते हैं, जेंट्स वगैरह भी यूज कर सकते हैं। ये ऑयल काफी अच्छा होता है और ठंड में इस ऑयल को रेगुलर यूज करना चाहिए। इस ऑयल को मेरी पूरी फैमिली ठंड में हम लोग ये ऑयल जरूर यूज करते हैं। बट यह ऑयल आपको सिर्फ और सिर्फ ठंड में ही यूज करना है। गर्मियों में ये ऑयल आपको यूज नहीं करना है, अदरवाइज आपको नुकसान कर जाएगा, आपके दाने भी हो सकते हैं। तो ये ऑयल सिर्फ हम लोग क्या करते हैं, जैसे भी ठंड विंटर शुरू हो जाता है तो हम लोग क्या करते हैं कि जैसे ही ठंडी शुरू हो जाती है तभी हम लोग ये विंटर ऑयल बना करके बॉटल में भर के रख लेते हैं और इसको रेगुलर वे पे यूज करना स्टार्ट कर देते हैं। तो उससे बच्चों को गर्माहट भी मिलती है और बड़ों को भी गर्माहट मिलती है और जल्दी बच्चे बड़े बीमार नहीं पड़ते हैं। और फर्स्ट थिंग तो आपकी हो गई विंटर ऑयल, एंड सेकेंड थिंग आपकी है अजवाइन वाटर, अजवाइन का पानी। वो भी मैं आप लोगों को बनाना सिखाऊंगी। अजवाइन का पानी भी हमें डेली रेगुलर वे में यूज करना है। न्यू बॉर्न बेबीज को नहीं, 5-6 मंथ से लेकर के बच्चों को हम यूज कर सकते हैं। 5-6 मंथ या 3-4 ईयर, जो भी, मतलब कि बड़े भी ले सकते हैं। आपको ये 5-6 मंथ के जो बच्चे हैं उनको आपको एक छोटी चम्मच दिन में एक बार देनी है रेगुलर। और थोड़े बड़े बच्चे जो हैं उन्हें हमें दिन में एक बड़ी चम्मच या 2 बड़ी चम्मच हम दे सकते हैं। जैसे कि 5-6 ईयर के जो बच्चे हैं उनको हम 1 या 2 बड़ी चम्मच दिन में एक बार दे सकते हैं। लेकिन जो 5-6 मंथ के बच्चे हैं उनको हमें सिर्फ और सिर्फ एक छोटी चम्मच ही अजवाइन का वाटर पर डे देना चाहिए। अगर आप ये दोनों चीजें रेगुलर यूज करते हैं तो आपके बच्चे या बड़े बीमार नहीं पड़ेंगे जल्दी। मैं ये तो नहीं गारंटी ले रही हूँ कि बच्चे बीमार ही नहीं पड़ेंगे। देखिए, ठंड होती है तो बच्चे बीमार तो जल्दी ही पड़ जाते हैं, लेकिन अगर आप ये दोनों चीजें रेगुलर यूज करते हैं तो बहुत ही रेयरली आपके बच्चे बीमार पड़ेंगे। बट इसमें कोई भी लापरवाही नहीं होनी चाहिए। ये दोनों चीज आपको रेगुलर करनी है तो आपके बच्चों को या बड़ों को जल्दी खांसी जुकाम या ठंडी वगैरह नहीं लगेगी। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा, क्योंकि एक भी स्टेप अगर छूट गई तो आपका विंटर ऑयल या अजवाइन वाटर गलत बन सकता है। तो इसलिए पूरा वीडियो जरूर देखिएगा। और ये दोनों टिप्स अपने बच्चों में, बड़ों में, अपनी फैमिली में जरूर यूज करिएगा, तो आपको डेफिनेटली इससे जरूर बेनिफिट्स मिलेंगे। तो वीडियो को स्किप मत करिएगा। और अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और साथ में रेड बटन को भी जरूर प्रेस कर लीजिएगा, ताकि मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को टाइम पर मिलती रहे।
सब्सक्राइब करने में आप लोगों का एक भी पैसा कट नहीं होगा, इसलिए प्लीज सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो आइए अब मैं आप लोगों को बताऊंगी कि हमें विंटर ऑयल और अजवाइन वाटर कैसे प्रिपेयर करना है। विंटर ऑयल बनाने के लिए हमें चाहिए 5 लहसुन की कलियां और 1 चम्मच अजवाइन और आधी कटोरी मस्टर्ड ऑयल। ये सरसों का तेल है, इसको मैंने खुद अपने सामने पिरवाया हुआ है। ये घर का पिरा हुआ सरसों का तेल है। तो मैं आप लोगों से यही सलाह दूंगी कि अगर आप अपने बच्चों के लिए मालिश या नोज़ में या ईयर में डालने के लिए सरसों का तेल यूज़ करते हैं, नाक या कान में डालने के लिए, तो उसे घर पर पिरवा करके ही यूज़ करें। मार्केट का ऑयल यूज़ ना करें क्योंकि वो काफ़ी मिलावटी होता है। तो इसे अपना पिरवा करके ही यूज़ करना चाहिए। तो इसको मैंने खुद ला करके पिरवाया हुआ है और उसके बाद मैं इससे विंटर ऑयल तैयार करूँगी। अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले गैस जलाएंगे। अब हम इसमें सरसों का तेल रखेंगे। इसको हमें धीमी आंच में रखना है। अब जो हमने लहसुन की कलियां और अजवाइन ली थी, अब वो हम उसमें डाल देंगे। सबसे पहले लहसुन डालेंगे और ये जो 1 स्पून अजवाइन लिया था इसको भी डाल देंगे। आप लोग देख सकते हैं कि तेल गरम हो रहा है, लहसुन भी साथ में पक रहा है। इसलिए हमें ठंडे तेल में ही लहसुन और अजवाइन को डालना है ताकि तेल गरम हो जब तब साथ में ही लहसुन पक जाए। अब हम लहसुन को स्पून से पलट लेंगे ताकि पीछे से भी लहसुन अच्छे से पक जाए। लहसुन की जितनी भी गर्माहट है वो ऑयल में आ जाए। अब मेरा ऑयल हो चुका है, तो लहसुन पक चुकी है, लहसुन रेड हो गए, ऑयल हो चुका है। अब हम इसको बंद कर देंगे। ये ऑयल रेडी है। अब हम इसको ठंडा होने को रख देंगे और जब ये ठंडा हो जाएगा तो इसे छान के एक बोतल में भर लेंगे। ये ऑयल ठंडा हो चुका है, तो अब हम इसको छान लेंगे। इसको हम छन्नी से ग्लास में छान लेंगे ताकि हम आसानी से बोतल पे भर सकें। ये देखिए, ये विंटर ऑयल बनके रेडी है। इस ऑयल को हमें सिर्फ सर्दियों में ही यूज करना है। इसको बच्चे बड़े जो भी लगाएं, सिर्फ सर्दियों में ही इसको यूज करना है। इस ऑयल को हमें गर्मियों में यूज नहीं करना है, नहीं तो गर्मियों में दाने भी निकल सकते हैं। तो ये ऑयल काफी गर्म होता है, इसलिए हमें गर्मियों में यूज नहीं करना है। ये ऑयल हमें सिर्फ और सिर्फ सर्दियों में ही यूज करना है। तो अब हम इसको अच्छे से बॉटल पानी बनाने के लिए सबसे पहले हम छोटी आधी चम्मच अजवाइन लेंगे। इसके बाद 5-6 मेथी के दाने लेंगे और चुटकी भर नमक लेंगे। नमक हमें बिल्कुल हल्का सा डालना है कि हल्का सा एक टेस्ट आ जाए, बस एकदम
ना के बराबर चुटकी से भी कम नमक डालना है और आधी कटोरी पानी लेंगे। क्या करेंगे, जो हमने आधी कटोरी वाटर लिया था उसको हम गैस पर रख देंगे। तो जो हमने आधी कटोरी पानी लिया उसको हमने गैस पर रख दिया है। इसको हमें मीडियम आंच पे रखना है। इसके बाद अब हम इसमें मेथी के दाने डाल देंगे और जो हमने अजवाइन ली थी वो अजवाइन डाल देंगे और चुटकी से भी हल्का सा नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल देंगे। बस इसको हमें ठंडे वाटर में ही डालना है, मतलब कि सबसे पहले पानी को हम गैस पर चढ़ाएंगे, इसके बाद ही हमें तुरंत ये सब डाल देना है। और अब हमारा जब तक पानी जितना हमने पानी रखा है उसका आधा पानी ना हो जाए तब तक हम इसे अच्छे से चुरोएंगे। अब आप देख सकते हैं कि मैंने आधी कटोरी पानी लिया था और वो आधी से आधी कटोरी रह गया है। तो अब हम इसको गैस को ऑफ कर देंगे। अब हम इसको ठंडा होने देंगे। जब ये ठंडा हो जाएगा तो इसे हम छान लेंगे। मेरा अजवाइन का वाटर भी ठंडा हो चुका है, तो अब हम इसको छान लेंगे छन्नी से। वाटर बनके रेडी है। इसको हम छोटे बच्चों को, जैसे कि 5 से 6 महीने के बच्चे या साल भर तक के बच्चों को हम एक छोटी आधी चम्मच देंगे दिन में एक बार, और बड़े बच्चों को थोड़ा 5 से 6 साल के बच्चों को, 4-5 साल के बच्चों को हम दिन में एक बार 2 चम्मच देंगे। आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि अजवाइन वाटर यानी कि अजवाइन का पानी और विंटर ऑयल यानी ठंड के लिए तेल हमें कैसे तैयार करना है। और आप ये चीज जरूर ध्यान रखिएगा कि ये दोनों चीजें हमें सिर्फ और सिर्फ ठंड में ही यूज करनी है, गर्मियों में नहीं यूज करनी है। ये दोनों चीजें हमने सिर्फ ठंड में ही तैयार करनी है और ठंड में ही यूज करनी है। अपने बच्चों में या अपने बड़े बच्चों में या फिर आप बड़ों में भी इन दोनों चीजों को यूज कर सकते हैं और ठंड से बच सकते हैं।